भाई कैंपिंग स्पॉट देख सकते हो आप। अच्छा लगता है। यहाँ पे कैंपिंग होती है, मैक्सिमम लोग आते हैं भाई यहाँ पे। रातों में कैंपिंग होती है यहाँ पे। भाई ये शिवपुरी एरिया है भाई, शिवपुरी। और आपको दिख रहे हो यहाँ पे पूल वगैरह, और यहाँ पे कैंपिंग एरिया। इसको भी भाई दिखा। इधर देख सकते हो आप भाई, गाड़ियाँ जा रही है भाई, इधर ये सो देखो सकते हैं पीछे भाई। डुमरू बैठा है इसमें। हाय ब्लॉगर हंस रहा है यार, टाटा कर दे। भाई वो रात का नींदा है। हाँ। वो क्या पता कहाँ चला हुआ है।